आखिर बिल्ली घास क्यों खाती है? बिल्लियों का कभी कभी घास खाना एक सामान्य प्राकृतिक व्यवहार है जो मुख्य रूप से पाचन में सुधार करने, पेट की खराबी ठीक करने और घास में फाइबर होता है जो पेट को आराम देता है और पाचन क्रिया में मदद करता है। बिल्लियां घास को पूरी तरह से पचा नहीं पाती, इसलिए वे जानबूझकर घास खाती हैं ताकि उन्हें उल्टी हो जाए। इस उल्टी के साथ पेट में फंसे बाल, हड्डियों के टुकड़े या परजीवी बाहर निकल जाते हैं। घास एक प्राकृतिक रेचक की तरह काम करती है जो बिल्ली के पेट में मौजूद परेशान करने वाले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करती है। यदि बिल्ली बहुत अधिक घास खा रही है या उसे लगातार उल्टी हो रही है तो यह किसी बीमारी का संकेत हो सकता है। ऐसे ही कुछ नए जानकारियों के लिए हमारे इस YouTube चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।